वालेकुम। किधर से? ईद मुबारक। क्या हाल है? ठीक हो? किधर घूमते नजर नहीं आए? तुम्हारे साथ ईद बढ़िया। अच्छा। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। ईद जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ईद मुबारक। तो क्या हाल है आप सबका? ईद की नमाज़ पढ़ रहे हैं, लेट हो गए थे, तैयार शार हो गए हुए हैं। ये चेक करें, ओए होए होए होए, लग रहा हूँ ना हीरो। 5 hours later. पर क्या सो गया था, पापा ले आए थे गोश्त, तो भी लोगों के घर दे रहा हूँ। ये भी अभी हो रहा है, ये भी देना है, लास्ट ही रह गया कुछ, तो ये देख के फारग हो गया। उस्ताद जी धीरे धीरे अपना एक का गोश्त ले लें, इधर आके लाइन में लग जाए। मेरे को मैं तो शॉपर ले लिया, इधर आके लाइन में लग जाओ, एक का गोश्त मिल जाएगा। तो आज जो तक हो जाएगा जल्दी। 1 hour later. दे दूँ के घर पहुँच गया हूँ, घर जाके अब आराम करेंगे। बाजी मेरा इतना गोश्त मेरा गोश्त हो गया। इतना गोश्त। चलो जी, गोश्त मिल गया, चलते हैं अब घर। गोश्त वगैरह दे दूँ दिया, वार्ड से लेता हूँ। 2 days later. आज ईद का तीसरा दिन है। आज दादा भूखा ख़त्म था, उधर से फारग हो गया है। आए हुए इधर पाए दे के गए थे अपने बकरे और गायों के, उधर वो पट्टी में काटे हैं। अभी वो लेने आए हैं उसको। बूटी पैकर को हमने दिया था बाजा ला के, खाया तो अभी तक कुछ नहीं। एक दो दुकानों से पता करते हैं क्या सीन है, क्या खाएगा क्या नहीं खाएगा। छुपा रहा हूँ, फैन आ जाते हैं तुम्हारी तरह, कहते हैं तस्वीर ले। तो मैं नहीं, हमारी फर्स्ट वीडियो में 100 से ऊपर आपके यूज़ ही करते हैं ना। थैंक यू आपका सपोर्ट इतना देने के लिए कि सब्सक्राइब भी कर लिया करें। चले भी लेके जाते हैं। उस्ताद आज बहुत काम किया, मैं थक गया हूँ। रास्ता बोला ना वो तो घर में सोया हुआ था। इसी के कमरे से बाहर ही नहीं निकले, भी नहीं रहता खत्म लोगों को चावल तुमने बांटे है ना, उधर खाना तुमने दिया। वो देसी वाले कमरे में सोया हुआ था, इधर आके सुबह का हिला नहीं बाहर से। मैं तो अभी शाम को 5 बजे आके बैठा हूँ भाईजान, बहुत गर्मी है। कम बोलते हैं। ये क्या बोला आपने अभी? क्या बोला? देखा, मैं झूठे बोलता उसी ने अपने मुँह से बोल दिया। शूज लेना? नहीं, वो पहन ले। आप पहन ले, आ जाएगा पूरा। अभी कहाँ पे जो हमने सुबह काट लगे, हमने पकड़ा उसको फीड करवा रहे हैं।
हमारा जोगी खाना शाना खा के इंजॉय दी लाइफ कर रहे हैं। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। किधर आ गया आज का ब्लॉग। वो हमारा जोगी आराम फरमा रहा है, घूम फिर रहा है। तो इस ब्लॉग का इधर ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।